ब्लोअर चलाया हमने, 2 में तो चलता है नहीं, फर्स्ट में भी नहीं चल रहा है, सेकंड में भी नहीं चल रहा है, थर्ड में भी नहीं चल रहा है। बंद कर दो, बंद कर दो। ये फोर्थ पे चल रहा है मगर आवाज़ बहुत गंदी आ रही है और साथ में स्मेल भी बहुत गंदी आ रही है, जैसे कुछ अंदर से स्मेल आ रहा है, जैसे कुछ वायरिंग जलने का, कुछ जलने का स्मेल आ रहा है इसके अंदर से। चेक करते हैं ऐसा क्यों हो रहा है। चलो ना, ये देख खत्म हो गया। इसे भी खोलना पूरा बार बार। कृष्णा, इसमें ये जो शाफ्ट है इसमें प्ले है, देखो ये साफ साफ दिखाई दे रहा है। ये जो प्ले है, इसे पकड़ना, यहाँ पे मार, हाँ ठीक, ये जो प्ले है ये वाली, हाँ, इसकी वजह से शाफ्ट हाई स्पीड पे जब चलती है, ऐसे ऐसे जब घूमती है तो ये इसके साथ टकराती है, इधर टकराती है और फिर यहाँ वापस आती है, इधर टकराती है, फिर यहाँ वापस आती है, ऐसा यूं। तो ये इसीलिए ये आवाज़ करता है हाई स्पीड पे।